हेलो गाइस, आज हमारे पास आया है सैमसंग का a05s, जिसके अंदर चार्जिंग इशू भी है और मोबाइल लॉक FRP पर अटका हुआ है। हमने जब चेक करा तो मोबाइल चार्जिंग नहीं हो रहा था। जब हमने मोबाइल को ओपन करा तो मोबाइल का जो चार्जिंग कनेक्टर होता है बोर्ड में, वो टूटा हुआ मिला हमें। हमने नया कनेक्टर असेंबल करा इसकी जगह पे। आप देख सकते हो इसका एंड्रॉयड वर्जन 15 है और हम इसको टूल से बाईपास कर रहे हैं और ये लॉक इसका बाईपास हो चुका है। अगर आपको भी रिपेयरिंग करवानी हो या लॉक तुड़वाना हो तो आप हमको विजिट कर सकते हो। थैंक यू। Been up since 3, scrolling back where we used to be. Have truths in this late night chat, both of us knowing what a lie that. Funny how we talk like we're fine.